हेलो गाइस, आप सबका क्या हाल चाल। आप सब लोग अच्छे होंगे जहाँ तक है। तो आज आए हुए हैं यहाँ मौर्य मोटर्स पे। आज गाड़ी बनवाने। हमारी गाड़ी का लॉक खराब गया था तो आए थे लॉक ठीक करवाने। ये रहा, भाई साहब ने लॉक लगाया है तो अभी ठीक हो रहा है लॉक का। देखिए यहाँ पे कितनी भीड़ है। ये छोटी नहर के बगल है इनका शॉप, मौर्य बुलेट सर्विस सेंटर और मौर्य बाइक सर्विस सेंटर। आप लोग भी आइए यहाँ, बाइक वगैरह बनवाइए। मेरा तो बाइक लगभग बन ही गया है। अब वो रहे हमारे जीजा जी, पद में लगते हैं जीजा, हमारे दोस्त के जीजा, तो मेरे भी जीजा। बनवाते हैं फिर देखते हैं सही है कि नहीं। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग। बाय बाय।